आज स्टूडेंट हम बिजनेस स्टडीज का फर्स्ट चैप्टर पढ़ने के लिए जा रहे हैं, दैट इज नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। हमने लास्ट क्लास के अंदर जिसमें हमने इंट्रोडक्शन टू द बिजनेस स्टडीज पढ़ा था, उसमें हमने जाना था कि 12th के बिजनेस स्टडीज का सिलेबस क्या है, किन दो डिफरेंट पार्ट में उन्हें डिवाइड किया गया है और किस तरीके से हम पूरे के पूरे सिलेबस को कवर करने वाले हैं। यहां पर पहला चैप्टर है तुम्हारा नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो आखिरकार इस शब्द मैनेजमेंट का मतलब क्या है, जो कि हमें आगे आने वाले सभी चैप्टर्स के अंदर कहीं ना कहीं दिखने जरूर वाला है और पूरे के पूरे 12th के सिलेबस का ये एक अभिन्न हिस्सा है और एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द और अपने आप में एक प्रक्रिया है। तो यहां पर मैनेजमेंट है क्या? तो मैनेजमेंट इज द प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन effectively and efficiently। यानी मैनेजमेंट कुछ नहीं, बस किसी काम को effectively या efficiently किए जाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। अब ये दो शब्द अपने आप में महत्वपूर्ण बन जाते हैं और पूरी की पूरी डेफिनेशन का हाईलाइट बन जाते हैं, यानी कि इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। तो यहां पर इफेक्टिवनेस का मतलब क्या होता है? टाइम स्पैन। अगर किसी काम को दिए गए निश्चित समय अवधि के अंतराल के भीतर ही कर दिया जाए तो ऐसे मैनेजमेंट को, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को हम इफेक्टिव कहते हैं। उदाहरण के तौर पे मान लो किसी ठेकेदार को कहा जाता है कि आप इस मकान को 6 महीने के अंतराल में बना दीजिए, आपको मैक्सिमम 6 महीने दिए जाते हैं। अगर वो 6 महीने या 6 महीने से कम समय के अंदर उस मकान को बना के तैयार कर दे तो ऐसे ठेकेदार को हम इफेक्टिव कह सकते हैं। यानी कि अगर कोई कार्य अपने द्वारा निर्धारित किए गए समय के भीतर ही कंप्लीट हो जाए तो उसे इफेक्टिव कहा जा सकता है। इसी प्रकार से आता है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है? कई बारी गाड़ी कम पेट्रोल में ज्यादा दूरी तय कर लेती है तो हम सभी कहते हैं कि भाई गाड़ी बहुत एफिशिएंट है। इसी प्रकार से अगर किसी भी कार्य के निर्धारित बजट या कहा जाए तो निर्धारित पैसे से कम पैसे में किसी काम को कंप्लीट कर दिया जाए तो उस काम को एफिशिएंट वर्क कहा जाता है। तो जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किसी कार्य को, किसी ऑब्जेक्टिव को, किसी टारगेट को इफेक्टिवली और एफिशिएंटली अचीव कर लिया जाता है तो उसको हम मैनेजमेंट कहते हैं। तो मैनेजमेंट इज गेटिंग थिंग डन, यानी काम को कंप्लीट करना इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। भाई काम तो होते ही हैं, हर एक प्रकार का काम होता है, चाहे वो देर हो, चाहे वो जल्द हो, चाहे वो बहुत पैसे में हो, चाहे वो कम पैसे में हो। लेकिन जब कोई काम कम समय में और कम पैसे में कंप्लीट हो जाता है तो दैट मीन्स वहां पर मैनेजमेंट को अप्लाई किया गया है। यहां पर बात आती है मैनेजमेंट के डिफरेंट फंक्शंस के बारे में। तो यहां पर उसके फंक्शंस के बारे में, प्रोसेस के बारे में पढ़ें तो मैनेजमेंट के प्रोसेस के अंदर मैं लास्ट क्लास में आपको पहले ही बता चुका हूं कि द फंक्शन एंड द प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट इंक्लूड्स प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। मैं पहले भी इसको डिफाइन कर चुका हूं और आगे जब हम इन चैप्टर्स को स्टडी करेंगे तो उसमें हम जानेंगे कि इनकी एक्चुअल मीनिंग क्या है और साथ ही साथ में किस तरीके से काम करते हैं। और दो सब इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी को हम पहले ही जान चुके हैं। इफेक्टिवनेस का मतलब होता है विद इन द टाइम, यानी किसी काम को समय अवधि के भीतर ही कंप्लीट कर देना। और दूसरी बात आती है एफिशिएंसी, तो यूजिंग मिनिमम रिसोर्सेस, यानी कम से कम संसाधनों का उपयोग करके अगर किसी काम को कंप्लीट कर दिया जाए तो ऐसे काम को हम एफिशिएंट वर्क कहते हैं। अब यहां पर बात आती है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या होता है? इसको हम पहचान भी कह सकते हैं। जैसे गैंडे को आप एक सींग से और शेर को उसके बड़े बाल और दांतों से पहचाना जाता है, इसी प्रकार से हम मैनेजमेंट को कैसे पहचान सकते हैं, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं। तो यहां पर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो यहां पर बेसिकली हम सिर्फ 4 से 5 कैरेक्टरिस्टिक्स याद करेंगे विच इज मोर देन फॉर यू इन द एग्जाम्स। तो पहला है इंटेंजिबल फोर्स, दूसरा है परवेसिव, तीसरा है कंटिन्यूअस, चौथा है ग्रुप एक्टिविटी और अंत में आता है गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। अब सबसे पहले बात करें इंटेंजिबल फोर्स की। तो मैनेजमेंट एक ऐसी प्रक्रिया है या ऐसी शक्ति है जो अदृश्य है, जिसको छूना, जिसको देख पाना नामुमकिन है, इसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। ये सिर्फ फिजा में तुम्हें महसूस होगी, ये कभी दिखाई नहीं दे सकती। काम जल्द हो गया, काम कम पैसे में हो गया तो जाहिर सी बात है कि कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा जिस कारण से वो काम जल्द और कम पैसे में हो गया और वही अदृश्य शक्ति तुम्हारी मैनेजमेंट कहलाती है। तो पहली बात तो ये इंटेंजिबल फोर्स है। क्या है? इंटेंजिबल फोर्स। सेकंड चीज
परवेसिव, परवेसिव का मतलब क्या होता है? परवेसिव मतलब सर्वस्थान, मतलब कि जो चीज हर एक स्थान पे पाई जाए, भारत से लेकर अमेरिका तक और रशिया से लेकर श्रीलंका तक, प्रत्येक विश्व के प्रत्येक स्थान पे प्रत्येक प्रक्रिया में जो चीज पाई जाती है उसे परवेसिव कहा जाता है। यानी कि जो सार्वभौमिक है, हिंदी में से बोलते हैं सार्वभौमिक, या जो सर्व स्थान पे मौजूद होता है। जिस प्रकार से ईश्वर कण कण में है, रग रग में है, पूरी दुनिया में है, इसी प्रकार से मैनेजमेंट भी हर एक स्थान पे आपको पाया जा सकता है। आपकी मम्मी आपके घर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से इस मैनेजमेंट की प्रक्रिया का प्रयोग जरूर करते होंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, कंटिन्यूअस। ये लगातार चलता रहता है। लगातार जिस प्रकार से इंसान का हृदय लगातार धड़कता रहता है, इसी प्रकार से एक मैनेजमेंट में, या कहा जाए तो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मैनेजमेंट की प्रक्रिया भी लगातार चलती रहती है। क्यों? क्योंकि जिस समय जिस क्षण ये मैनेजमेंट रुक गया, ओवर कॉस्ट और ओवर टाइम चीजें चली जाएंगी। इसलिए लगातार मैनेजमेंट की प्रक्रिया को करना आवश्यक होता है, चीजों को कोऑर्डिनेट करना जरूरी होता है, ताकि चीजों को विद इन द टाइम और विद इन द रिसोर्सेज कंप्लीट किया जा सके। नेक्स्ट टॉपिक आता है ग्रुप एक्टिविटी। जी हाँ, देखो ये जो मैनेजमेंट है ना, मैनेजमेंट का मतलब होता है गेटिंग थिंग्स डन इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो काम तो करना है ना, तो काम को करने के लिए हमें लोगों की आवश्यकता होगी, और लोगों की आवश्यकता होगी तो यानी एक ग्रुप बनेगा। तो यानी कि मैनेजमेंट की जो प्रक्रिया है वो एक ग्रुप के अंदर ही परफॉर्म की जाती है। अ सिंगल पर्सन कैन नॉट क्रिएट अ ग्रुप सो दैट इट नॉट अप्लाइज द रूल ऑफ मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। और इन द लास्ट, गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। भाई जाहिर सी बात है, हर एक प्रक्रिया को, हर एक काम को गोल अचीव करने के लिए किया जाता है बिजनेस वर्ल्ड के अंदर। तो यहां पर भी मैनेजमेंट इज आल्सो डन विद द मेन टारगेट, विद द मेन प्रोसेस ऑफ गेटिंग द गोल, गेटिंग द टारगेट। तो यहां पर हम इसको याद कैसे कर सकते हैं? याद करेंगे हम इसको आईपीसी, इंडियन पिनल कोड, जिसके तहत भारत में सजा मिलती है या किसी भी तरह से लोगों के प्रति कानूनी कार्यवाही की जाती है। तो हम बोल सकते हैं आईपीसी। तो यहां पर जी से आ गया गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, आई से आ गया इंटीग्रेटेड या कहा जाए तो इंटेंजिबल फोर्स, पी से आ गया तुम्हारा परवेसिव, सी से आ गया कंटिन्यूअस, और जी से आ गया तुम्हारा ग्रुप एक्टिविटी। तो इसको सर्कुलर लूप में याद किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है लक्ष्य, टारगेट। आखिरकार मैनेजमेंट किया क्यों जाता है? व्हाई द मैनेजमेंट इज नीडेड। तो इसके लक्ष्य क्या होते हैं, सिद्धांत। तो यहां पर जब हम लक्ष्य की बात करेंगे, टारगेट की बात करेंगे, तो 3 टारगेट होते हैं। बेसिकली ओनली 3 टारगेट्स आर देयर। पहला है तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, दूसरा है सोशल ऑब्जेक्टिव, और तीसरा है पर्सनल ऑब्जेक्टिव। अब यहां पर ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव क्या होता है? तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लक्ष्यों को हम ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव कहते हैं। ये होते हैं एसपीजी। क्या होगा? एसपीजी, सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। सर्वाइवल, प्रॉफिट, ग्रोथ। सर्वाइवल का मतलब होता है टिके रहो, प्रॉफिट मुनाफा कमाओ, ग्रोथ अपने ही व्यवसाय को बड़े करते चले जाओ। उदाहरण के तौर पे एक स्कूल के बाहर अगर एक छोले कुलचे वाला अपनी दुकान लगाता है, तो उसके कंपटीशन में अगर कोई खड़ा है तो सबसे पहला उसका टारगेट ये होगा कि यहां पर टिका जाए, यहां पर टिका इस प्रकार से जाए कहीं मैं उस सामने वाले व्यक्ति से कंपटीशन में हार के इस स्थान से बाहर ना चला जाऊं। जब वो टिका रहेगा तो धीमे धीमे वो मार्केट में अपनी जगह बनाएगा और देन प्रॉफिट अर्न करना स्टार्ट करेगा। और जब वो प्रॉफिट अर्न करने लग जाएगा तो उसका अगला टारगेट क्या होगा कि सामने वाले व्यक्ति को बिजनेस से बाहर किया जा सके और अपने आप को ग्रो किया जाए, ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को अपनी ओर अट्रैक्ट किया जाए। तो इसी को हम एसपीजी या सर्वाइवल प्रॉफिट ग्रोथ कहते हैं, जो कि ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव है। सेकंड ऑब्जेक्टिव होता है सोशल ऑब्जेक्टिव। सोशल ऑब्जेक्टिव से मतलब होता है समाज के लिए। तो समाज के कल्याण करना, लोगों को ज्यादा से ज्यादा रोजगार देना, साथ ही साथ में लोगों को क्वालिटी प्रोडक्ट देना और साथ में पॉल्यूशन को कम से कम करना भी कुछ मैनेजमेंट ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। अंत में आता है तुम्हारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव। तो जाहिर सी बात है मैनेजमेंट करने वाले कौन होते हैं? दीज आर सम ऑफ द मैनेजर्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। तो भाई मैनेजर्स की अपनी खुद की भी लालच होते हैं, वो अपने लिए भी कुछ चाहते हैं। सबसे पहले अच्छा कंपनसेशन उनको मिले, दूसरा उनको सोसाइटी के अंदर रिकॉग्नाइज किया जाए, और तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण वो अपने आप में सेल्फ सस्टेन और सेल्फ डेवलपमेंट कर सके।
आखिरी और अंतिम पॉइंट, इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, यानी कि मैनेजमेंट का क्या महत्व है, क्या आवश्यकता है और आखिरकार ये इतना जरूरी क्यों है। तो पहली बात, मैनेजमेंट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज इट हेल्प इन अचीविंग गोल्स, ये लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायता करता है। क्यों? क्योंकि जब हम चीजों को एफिशिएंटली और इफेक्टिवली करते हैं तो उनके प्राप्ति के जो चांसेस हो जाते हैं वो और बढ़ जाते हैं। तो दैट्स व्हाई मैनेजमेंट इज नीडेड टू अचीव द गोल्स। दूसरा, इंक्रीज एफिशिएंसी, ये एफिशिएंसी को इंक्रीज कर देता है, जैसे कि हमने ऊपर ही जान लिया कि मैनेजमेंट इंक्लूड्स एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस, तो इसलिए एफिशिएंसी को बढ़ा देता है। तीसरा, क्रिएट डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन, द टर्म डायनेमिक मींस चेंजेबल, जो लगातार परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को परिवर्तित कर सकता है, इस प्रकार के ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण होता है। और अंत में आता है डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी, समाज के कल्याण में भी सहायता करता है। मैनेजमेंट किस प्रकार से, जैसे आपने टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल के बारे में देखा होगा, अभी जैसे कोरोना के लिए आपके रिलायंस ने एक पूरे 100 बेड का हॉस्पिटल बना के गवर्नमेंट को डेडिकेट कर दिया। इसी प्रकार से डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती है, सोसाइटी के लिए डेवलपमेंटल एक्टिविटीज को करती रहती हैं और उसमें मैनेजमेंट एक क्रूशियल रोल अदा करता है इन सभी चीजों को फाइनेंस करने में और इन सभी चीजों को एग्जीक्यूट करने में। सेकंड पार्ट में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और जानेंगे कुछ अदर फंक्शंस एंड अदर टॉपिक रिगार्डिंग दिस चैप्टर। थैंक यू, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो।